तो फाइनली फ्रेंड देखिए हम आज कहाँ हैं। ये वाटरफॉल देखिए आप, क्या लग रहा है भाई। प्लस वाटरफॉल और प्लस जहाँ हम खड़े हुए हैं, ये देखिए यहाँ पर खड़े हैं। तो भाई यहाँ एसी का पूरा मजा आ रहा है। अब यही सोचेंगे भाई यहीं पर बस इसके नीचे घर बना ले यही रहे, क्योंकि यहाँ पर तो एसी भी फेल है, क्योंकि इतनी अच्छी एसी की भी हवा नहीं मिलती है जितनी यहाँ इतनी अच्छी मिल रही है, और प्योर हवा मिल रही है। और ये वाटरफॉल का नज़ारा देखो जरा, ये नहर थोड़ा कम पड़ चुका है, पानी कम है, तो इसलिए क्या लग रहा है। व्यू देखो जरा, व्यू कसम से एक नंबर। ये है व्यू, और हम लोग खड़े हैं अभी देखिए नहर के अंदर खड़े हुए हैं। क्या व्यू है बता नहीं सकता हूँ मैं आपको अब साथ ये चीज़ शेयर नहीं करता हूँ कि कैसा लग रहा है, कितना अच्छा लग रहा है। बस ये मान लो कि एक नंबर और नेक्स्ट लेवल भाई, इससे अच्छा कुछ नहीं। आप सभी लोग बहुत दूर दूर घूमने जाते हैं, लेकिन भाई हमें तो यही बहुत मजा आ रहा है। ये वाटरफॉल तो इतना देख के मैं, चलो आपको दिखाते जरा आगे चल के यहाँ से कैसे लगता है वाटरफॉल। ये देखिए जरा, ये वाटरफॉल की तस्वीरें देखिए, ये इधर भी वो वहाँ तक ये सारा वाटरफॉल लगा पड़ा हुआ है, चल रहा है जो। तो ये कुछ सीन है यहाँ का, कि बड़ा नेक्स्ट लेवल लग रहा है। अमेजिंग है, अमेजिंग, बता नहीं सकते, आपके साथ शेयर नहीं कर सकते कि क्या है कैसा है।